Okay, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, dear students. I hope you are doing good. Today we are going to talk about Introduction to Peace Studies. And this is a very important topic in peace and conflict studies. And this is the first lecture in which we are going to talk about, discuss the definition of peace and why this peace study is taught in different universities. So first of all, you need to understand that how peace studies evolved and why the world, you can say at large, decided to discuss, study peace as a subject. So the World War I and II, it taught a humanity a lesson that you have to resort to peace, because millions of people, they were killed in the World War I and World War II. And that was a huge shocking moment for the world economies, for the humans at large, in which, you know, a huge population was perished. So that's why the foundation of peace studies were laid in Europe in the 1950s and 60s with the founding of several peace research institutes. And one of the peace research institute was, Peace Research Institute of Oslo. So this particular subject was taught there and evolved there, that how peace keeping, peace building, peace studies could be evolved. So the Department of Peace and Conflict Research at Uppsala University in Sweden was established, and the Stockholm International Peace Research Institute was also established in the first place. So the idea was to learn from the past mistakes in the World War I and World War II, in which, you know, as you can see, millions of people were perished, they were killed because of the World War I and II. And later on, we have also seen, you know, a devastating impact of nuclear weapons. United States of America used nuclear weapon on Japan, in which two cities of Japan, Nagasaki and Hiroshima, were perished, and thousands, hundreds and thousands of people were killed. Two cities were totally eradicated, you can say, from the surface. And later on, you know, the huge impact of nuclear weapons seriously created troubles for the humanity. So all this, you can say, is the background that why you study peace studies. Now, there are three things which, push us to study peace. The first thing is to understand causes of armed conflict, that why states, why countries, why groups, why individuals, they fight each other. What are the causes of peace studies? And so the idea is, we must learn what are the causes and then overcome these particular issues. The second is develop ways to prevent and resolve war, genocide, terrorism, gross violations of human rights. So the second thing is, first thing is to understand the causes, and second is to prevent, how to prevent war, or if the war is there, how to resolve that war, how to overcome that issue, how we can negotiate, mediate, reconciliate, facilitate for, you know, reconciliation of, you know, ending the war. And genocide, in which, you know, you exterminate a race intentionally. So, like, for example, India, jis tarah se Kashmir ke andar, they are doing it. And Israel is doing it in Palestine. And if any country focus on a particular, you can say, race and try to exterminate that, that is called genocide. Terrorism, of course, in the world, kis tarah se terrorism we can overcome in Afghanistan, in Pakistan, Libya, Iraq and Syria, and many countries in Latin America, for example, Colombia is facing terrorism, and you can say Africa region is also facing terrorism. So how we can prevent that in these areas? And gross violations of human rights, especially in, for example, Kashmir and Palestine, he gave you the examples. And the third important thing is how to build peaceful and just systems and societies. So the idea of peace studies is threefold. So now let's understand the definition, basic definition of peace. According to different definitions, peace is freedom from civil clamor and confusion. These are the basic definitions. Positively, as a state of public quiet, calmness, silence. And then you got another definition, that freedom from disquieting and oppressive thoughts or emotions.
तो आपको इनर सुकून, बाहर से सुकून, आपकी जो जितनी सोसाइटल सुकून है, ये सारा इसको हम पीस की डेफिनेशन में दे देते हैं। तो दिस इज पीस इन इट्स पर्सनल इनर सेंस, यानी कि अगर आपको अंदरूनी सुकून है, आपकी सोल को सुकून है, आपको सुकून है, रिलैक्स है, आपको कामनेस है माइंड और हार्ट की, सो दिस इज कॉल्ड योर इंडिविजुअल पीस, और इसको इनर पीस भी कहा जाता है। दूसरे लेवल का जो पीस है उसको हम कहते हैं हार्मनी इन ह्यूमन और पर्सनल रिलेशंस, म्यूचुअल कनकॉर्ड एंड एस्टीम, यानी कि आपका जो सोसाइटल आपका जो एक सिस्टम है उसके अंदर, अगर आप इफ यू आर फेसिंग पीस एंड यू आर नॉट फेसिंग एनी डिस्टर्बेंसेज और हरासमेंट इन सोसाइटी, तो उसको हम सोसाइटल लेवल पे लेते हैं, क्योंकि हमारी दूसरी जगह पे दूसरा लेवल पे आ जाता है। पहला क्या था? इनर, दूसरा है इंटरपर्सनल और इंटर सब्जेक्टिव पीस, यानी कि आप जिस सोसाइटी में रह रहे हैं, जिस क्लास में रह रहे हैं, जिस माहौल में रह रहे हैं, यू आर नॉट फेसिंग इनजस्टिस इन दैट पर्टिकुलर सोसाइटी, सो दिस इज कॉल्ड इंटरपर्सनल पीस। तीसरे नंबर पे जो है उसको हम कहते हैं कि अ स्टेट ऑफ म्यूचुअल कनकॉर्ड बिटवीन गवर्नमेंट्स, एब्सेंस ऑफ हॉस्टिलिटीज और वॉर। ये जो तीसरे लेवल का है ये हम लेते हैं टॉप लेवल पे, यानी कि व्हेन यू टॉक अबाउट गवर्नमेंट्स, पीपल यू नो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट कॉन्टेक्ट, फॉर एग्जाम्पल इंडिया एंड पाकिस्तान आर देयर, सो राइट नाउ वी आर नॉट फाइटिंग अ वॉर, सो वी आर एट नेगेटिव पीस। अब नेगेटिव पीस और पॉजिटिव पीस में आगे चल के थोड़ा सा आपको समझाता हूँ कि नेगेटिव पीस क्या होता है। नेगेटिव पीस ये होता है कि एब्सेंस ऑफ वॉर, हम जंग नहीं कर रहे, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि हमारे इशूज नहीं है। सो वी हैव गॉट इशूज, वी गॉट टेररिज्म एंड एक्सट्रीमिज्म इशू, वी गॉट वाटर डिस्प्यूट, वी गॉट कश्मीर, वी गॉट सियाचिन, वी गॉट कारगिल इशू, वी गॉट मैनी अदर इशूज विच आर देयर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, मिसट्रस्ट है, सो प्रॉक्सी वॉर्स हैं, हाइब्रिड वॉर चल रही है हमारे दरमियान, तो ये सारे को हम कहते हैं नेगेटिव पीस, यानी कि जंग नहीं हो रही लेकिन ये सारे इश्यूज हैं। अच्छा, पॉजिटिव पीस क्या होगा? पॉजिटिव पीस ये होगा कि हमारे दरमियान ताल्लुकात बहुत अच्छे हों, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट हो, हमारी कोई जंग ना हो, हमारे तमाम इश्यूज रिजॉल्व हो चुके हों, कश्मीर का मसला, सियाचिन का मसला, सर क्रीक का मसला, तमाम मसले हमारे हल हो चुके हों, हमारा ट्रस्ट डेफिसिट बिल्ड हो चुका हो, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट हमारे रिवाइव हो चुके हों, क्रिकेट सीरीज हो रही हों, मूवीज बन रही हों, एक्टर्स आ रहे हों, जा रहे हों, ये सारी चीज़ को हम लेते हैं पॉजिटिव पीस में। तो पॉजिटिव पीस जिसमें तमाम सब कुछ अच्छा होता है, और नेगेटिव पीस जिसमें आप जंग नहीं कर रहे लेकिन बाकी चीज़ें आपकी ख़राब हैं। सो दिस इज द बेसिक डेफिनेशन ऑफ पॉजिटिव एंड नेगेटिव पीस। इसके अलावा पीस की और भी बहुत सारी डेफिनेशंस हैं विच आर अवेलेबल एंड यू कैन रीड विदाउट एनी प्रॉब्लम। ये मैंने आपको बता दिया नेगेटिव पीस का और पॉजिटिव पीस का, थोड़ा सा दोबारा आप समझा देता हूँ कि नेगेटिव पीस इज एब्सेंस ऑफ डायरेक्ट फिजिकल वायलेंस बोथ मैक्रो एंड माइक्रो लेवल। ठीक है, बड़े लेवल पे छोटे लेवल पे जो डायरेक्ट फिजिकल वायलेंस है वो नहीं हो रहा, यानी कि जंग नहीं हो रही। ठीक है, डायरेक्ट वायलेंस क्या होता है? वॉर, टॉर्चर और बाकी चीज़ें, ये नहीं हो रहा। ठीक है, तो इसको हम नेगेटिव पीस लेते हैं। पॉजिटिव पीस क्या है? प्रेजेंस ऑफ कंडीशंस ऑफ वेल बीइंग एंड जस्ट रिलेशनशिप्स, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, इकोलॉजिकल, यानी कि सब बेहतरीन चल रहा है आपका और इंडिया के दरमियान, आपके रिलेशनशिप अच्छे हैं, सोशल इन्वायरमेंट इज गुड, इकोनॉमिक ट्रेड इज टेकिंग प्लेस। अब मैंने आपको बताया था कि वी इंडिया एंड पाकिस्तान वी हैव गॉट 35 बिलियन डॉलर वर्थ ऑफ यू कैन से ट्रेड हो सकती है, यानी कि इतनी ट्रेड का हमारा एक वो मौजूद है, लेकिन हम कर नहीं रहे, तो इस चीज़ को हम लेते हैं पॉजिटिव पीस में अगर ये चीज़ें होती हैं। स्ट्रक्चरल वायलेंस किस चीज़ को कहते हैं? पॉवर्टी, हंगर, ये भी ना हो अगर आपकी सोसाइटी में तो भी पॉजिटिव पीस है। अच्छा, सोशोलॉजिकल या सोशो कल्चरल वायलेंस ना हो, इंटॉलरेंस फॉर अदर, ये भी अगर ना हो तो भी पॉजिटिव पीस होता है। इकोलॉजिकल यानी कि पॉल्यूशन, ओवर कंजम्पशन, डिग्रेडेशन एनवायरनमेंट की जो होती है, ये चीज़ें भी ना हो तो ये भी पॉजिटिव पीस के ज़ुमरे में आती है। ठीक है, तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव पीस की जोहान गर्टन ने एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की डेफिनेशन दी हुई है जिसको हम लेके चलते हैं आगे। जोहान गर्टन पीस एंड जो आपका कॉन्फ्लिक्ट स्टडीज है इसके अंदर इसका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। ही इज़ फेमस एज ओरिजिनेटर ऑफ द कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रक्चरल वायलेंस। तो सोसाइटी में जो स्ट्रक्चरल वायलेंस होता है ये वो बंदा है जिसने इसको हाईलाइट किया, ऑल्दो तो ये हिस्ट्री जब से इंसानों की बनी है स्ट्रक्चरल वायलेंस हो रहा है।
So structural violence is violence caused by the way society is structured, which gives rise to discrimination, oppression, poverty, starvation, exploitation, and violation of human rights. For example, आप पाकिस्तान के हालात अगर देखें, इफ यू लुक एट पाकिस्तान, सो यू विल फाइंड स्ट्रक्चरल वायलेंस इन आवर सोसाइटी. डिस्क्रिमिनेशन इज देयर, मेरिट पे चीजें नहीं होती, ऑप्रेशन हो रहा है बहुत सारे एरियाज में, पॉवर्टी इज देयर इन पाकिस्तान मेनी पार्ट्स, फॉर एग्जाम्पल फाटा, बलोचिस्तान, इंटीरियर सिंध, इंटीरियर पंजाब, ऑलमोस्ट आई थिंक एवरी पार्ट ऑफ पाकिस्तान इज फेसिंग दिस इशू. स्टारवेशन इज देयर, एक्सप्लॉटेशन एंड वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स आर देयर. तो ये सारी चीजें आपको नजर आएंगी अपनी सोसाइटी में. इफ दीज थिंग्स आर देयर इन योर सोसाइटी, इट मीन्स देयर इज स्ट्रक्चरल वायलेंस इन योर सोसाइटी. सो इफ यू वॉन्ट टू हैव अ पीसफुल सोसाइटी, यू हैव टू ओवरकम दीज इशूज. ठीक हो गया, इसको समझना है आपने. अच्छा, लास्ट पार्ट ऑफ द लेक्चर इज पीस एंड इस्लाम, बिकॉज वी कैन नॉट स्टडी पीस विदाउट इस्लाम. Understand that Quran and Hadith and or Nabi Pak sallallahu alaihi wasallam, they always talked about peace and Islam. For example, in Quran, Allah Taala says that God calls to the home of peace. Yani ke Allah Taala aman ki taraf bulata hai. Whenever the Prophet had an option between two courses of action, he always chose the easier, non-confrontational one. Yani ke Bukhari Sharif ki हदीस है कि अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी दो रास्ते चुनने होते थे तो उनमें से वो हमेशा आसान रास्ता चुनते थे, नॉन कन्फ्रंटेशनल, यानी कि वो रास्ता जिसमें सुलह सफाई हो, लड़ाई ना हो. तो ये हदीस में हमें बता रही है. तो इसके अलावा, वन ऑफ द एट्रीब्यूट्स ऑफ गॉड डिस्क्राइब्ड इन कुरान इज असलाम, विच मीन्स पीस एंड सिक्योरिटी. तो असलाम की खिताब से अल्लाह ताला अपने आप को इसमें मुखातब भी करता है Quran. That is to say that God, God's being itself is a manifestation of peace. Yani ke Allah Taala bhi insaaf ko, yani ke aman ko pasand karta hai. The Quran avers that reconciliation is best. Quran ke andar farmaya gaya hai ke sulah karwana ya mamlaat ko achhi khush uslubi se hal karna sabse behtareen hai. To reconciliation, kisi se sulah karwana bada zabardast cheez hai. And judging by consequences, the way of peace is far better than that of confrontation. तो कुरान में अल्लाह ताला और फरमाता है कि जो पीस और अमन का रास्ता है वो कन्फ्रंट्रेशन के, लड़ाई झगड़े के रास्ते से कहीं ज़्यादा बेहतर है. एंड गुड एंड ईवल डीड्स आर नॉट अलाइक, बुरी और अच्छी चीज़ें एक जैसी नहीं होती. रिपील ईवल विद गुड, आप जो ईवल है उसको ख़त्म कर सकते हैं अच्छाई के ज़रिए से. एंड ही Who is your enemy will become your dearest friend. तो वो अगर आप किसी बुराई का आप जवाब अगर अच्छाई से देते हैं तो वो आपका बेहतरीन दोस्त बन जाएगा. ये अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है. एंड दिस इज़ वॉट वी हैव प्रैक्टिस्ड यू नो इन इस्लाम एज वेल. आवर प्रॉफिट नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ही ऑलवेज प्रैक्टिस्ड ऑल दीज थिंग्स. ठीक है, उस औरत पे जो औरत उनको वो कचरा फेंकती थी रोज़ बुढ़िया, उसकी बीमारी में वो जाते हैं उसके घर जाकर उसका उसका ख्याल करते हैं. ताइफ में लोग पत्थरों की बारिश करते हैं और उनके लिए वो दुआ करते हैं, यानी कि उनको तबाह नहीं करते. फतेह मक्का के बाद ही हैड ऑल द पावर्स टू क्रश ऑल द ओपोनेंट्स बट ही डिड नॉट. ये है खूबसूरती हमारे इस्लाम की. सो दैट इज़ टू से इस्लाम बिलीव्स इन टर्निंग वंस एनिमी इनटू फ्रेंड through peaceful means instead of declaring him an enemy and then waging war against him. तो इसलिए इस्लाम ने हमेशा इन चीज़ों पर फोकस किया है. In the Quran, it is recommended to cease agreements, disagreements by peace and not to commence further disputes, fights, confusion and discord. तो इस्लाम के अंदर तो ये साफ साफ कहा गया है कि आप जितने भी मसले मसाइल हैं उनको बातचीत के जरिए से और अच्छे तरीके से उसको हल करें. It is forbidden to spoil peace and tranquility by corruption. There are penalties for those who do. It is possible to apply the verse, peace is better. तो इसलिए कुरान के अंदर और हदीस के अंदर बहुत सारी जगहों पर यह फरमाया गया है कि आप अमन की तरफ जाएं, पीस की तरफ जाएं. So, dear students, this was all from my side. If you got any questions, you can ask questions in the comment box or you can approach me directly on my email address. Thank you very much. Allah Hafiz.